हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह की मीठे और मधुर नाम में एक बार फिर से सब भाई बहनों को मेरी ओर से जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद हो कि हम सब आज फिर से परमेश्वर की प्रार्थना, परमेश्वर की महिमा के लिए आज हम सब लोग उपस्थिति में हैं, इसमें परमेश्वर की संगति में जुड़े हुए हैं। प्रभु का मैं धन्यवाद देती हूँ कि एक एक सांसों को बरकरार रखा, आप सबों को परमेश्वर ने संभाला। प्रभु का आप भी धन्यवाद दें। परमेश्वर धन्यवाद है, परमेश्वर धन्यवाद की योग्य है। हम परमेश्वर को सिर्फ और सिर्फ धन्यवाद दे सकते हैं मेरे प्रियो, इसलिए आप जितना हो सके परमेश्वर को सिर्फ और सिर्फ धन्यवाद दें, क्योंकि परमेश्वर में धन्यवाद ही मांगता है। और आप परमेश्वर के आज आप संगति में पाए जाते हो, परमेश्वर ने आपको संभाल के रखा, स्वस्थ रखा, तो उस समय भी परमेश्वर को धन्यवाद दें। प्रभु बहुत प्रसन्न होगा, बहुत खुश होता है ऐसे बातों के लिए, क्योंकि वचन में साफ लिखाया है परमेश्वर सिर्फ कुछ आपसे नहीं मांगता, सिर्फ हाथ उठाकर धन्यवाद मांगता है। अगर आप उतना दे देंगे तो परमेश्वर आपसे अधिक प्रसन्न होगा। आइए हम परमेश्वर के सामने प्रार्थना करने पाएंगे। अगर मेरे आप इस चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपके पास ऐसे प्रार्थना पहुंचते रहेंगे और आप फ्री में प्रार्थना चंगाई ग्रहण करेंगे और प्रार्थनाओं को फ्री में सुनेंगे। परमेश्वर आपको बहुत इस्तेमाल देगा, बहुत आशीष देगा। परमेश्वर चाहता है कि मेरा बेटा और मेरी बेटियां मुझसे आशीषों को पाएं, लेकिन हम परमेश्वर की बातों को नहीं मानते हैं। परमेश्वर जो हमें कहता है उसके अनुसार हमारा चाल चलन नहीं होता है, इसलिए हम परमेश्वर के आशीषों को नहीं देख पाते हैं। लेकिन आज ये प्रार्थना फ्री प्रार्थना है, अगर आप इसमें शामिल होना चाहते हैं तो प्रार्थना को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिए और जितना हो सके उतना लास्ट तक जरूर सुने। प्रभु आपको बहुत इस्तेमाल करने वाला है आज। आइए हम प्रार्थना करने पाएंगे। हालेलुया हालेलुया। धन्यवाद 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 धन्यवाद। सर्वशक्तिमान पिता, महिमा तारीफ की योग्य पिता, बड़ाई प्रशंसा की योग्य प्रभु जी, एक बार फिर से मेरे पिता हमें अपने मनों को प्रभु तेरे अधीन में लगाती हूँ पिता। आज सब भाई बहन, क्या छोटे क्या बड़े, क्या बुजुर्ग क्या जवान मेरे पिता, आज जितने भी प्रभु तेरे प्रार्थना है नए पुराने सब विश्वासी भाई बहनों को प्रभु जी मैं तेरे नजदीक में लाती हूँ पिता। एक बार फिर से तेरे सिंहासन के करीब हम आते हैं मेरे परमेश्वर, और हम आपसे विनती दुआ प्रार्थना आराधना करना चाहते हैं मेरे प्रभु जी। ओ मेरे पिता, जब आज परमेश्वर प्रभु आपने प्रार्थना में प्रभु हमें इस्तेमाल किया बहुत आय से प्रभु जी, उसके लिए धन्यवाद मेरे पिता। हर एक के प्राण की रक्षा किया प्रभु, सुरक्षा किया, ताकि आज चंगा भला रहकर प्रभु आपकी प्रार्थना को प्रभु जी हम आपकी बातें कर सके, आपसे स्वर्गीय बातें हम आपसे कर सके, प्रार्थनाओं में प्रभु आपसे मांग सके पिता, धन्यवाद दे सके मेरे प्रभु जी। हे मेरे परमेश्वर, हमें इस अवसर को दिया प्रभु, तेरा धन्यवाद। आज इन सबों को प्रभु आज के दिन को आज को दिखाया प्रभु, तेरा धन्यवाद पिता। आज की प्रार्थना में जोड़ा प्रभु जी, तेरा धन्यवाद मेरे परमेश्वर। और मैं इन सबों के लिए फिर से प्रार्थना करती हूँ मेरे प्रभु जी। आज ये प्रार्थना मेरे पिता जो भी प्रभु शैतान की प्रार्थनाओं को नहीं सुनने देती है प्रभु जी, आज मेरे पिता यीशु के नाम से प्रभु शैतान को प्रभु उनके जीवन से हमेशा निष्क्रिय करते हैं प्रभु, निकालते हैं, क्योंकि प्रभु शैतान का काम तो है प्रभु नाश करना मेरे पिता। प्रभु इन भाई बहन परमेश्वर शैतान के प्रभु जी उस हथियार से प्रभु शैतान के जो षड्यंत्र योजना है प्रभु से बच जाने पाए। और प्रभु जो भी प्रार्थना में आज मन नहीं लगता है, प्रार्थना को नहीं सुनने देती प्रभु जी, उन दुष्ट आत्माओं को, उन अधलोक की शक्तियों को प्रभु यीशु के नाम से हम जलाते हैं मेरे पिता, और आपके नाम से हम डांटते हैं कि इनके जीवन से छोड़ के जाने पाए मेरे पिता, इनके मन से इनके चित्तों से प्रभु निकल कर भागने पाए मेरे प्रभु जी। ऐसी दया करो मेरे पिता। धन्यवाद देते हैं प्रभु जी, आपने सबों के मन को प्रभु जी आपने पर परखा मेरे पिता। ओ प्रभु तेरा धन्यवाद पिता। सचमुच में मेरे पिता हर एक भाई बहनों के लिए प्रभु जी आज की प्रार्थना एक बड़ी आशीष का कारण हो जाए मेरे पिता, एक बड़ी वो बदलाव का कारण हो जाए मेरे प्रभु। और आज ही प्रभु इनका वचन पे प्रार्थनाओं में मन लगने लगे मेरे प्रभु। जो भी शैतान के मनों को चुरा लेता है, हर पल हर समय संगतियों में नहीं बैठने देती, प्रार्थना नहीं करने देती प्रभु जी, उन दुष्ट आत्माओं को प्रभु इनके मनों से, इनके दिल दिमागों से हम निकालते हैं मेरे प्रभु। हे मेरे पिता, ये प्रभु शैतान का राज्य नहीं, लेकिन आपके राज्य को हम चाहते हैं मेरे पिता, और आप इनके मनों में राज्य करो मेरे प्रभु जी। आप इनके मनों में प्रभु जी पिता आप प्रधान बन जाओ, आप राजा बन जाओ इनके मन के मेरे प्रभु जी। हे मेरे पिता, ताकि कोई भी भाई बहन अपनी मनमानी नहीं, शैतान की मनमानी नहीं, लेकिन आपकी जैसे स्वर्ग में इच्छा पूरी होती है वैसे आज इनके जीवन में आपकी पूरी हो जाए मेरे पिता। हे परमेश्वर, मैं हर एक भाई बहनों के लिए प्रार्थना करती हूँ जो इस समय मेरे प्रभु जी पिता कई प्रकार की समस्याओं से परेशान रहते हैं प्रभु जी। हे पिता, हर एक भाई बहनों को प्रभु पिता अपनी अपनी कई प्रकार के डिप्रेशन रहती है, प्रॉब्लम्स है, चिंताएं हैं प्रभु जी, उनके लिए मैं प्रार्थना करती हूँ। जो भी दिन दोपहर प्रभु जी रातों में कई प्रकार की आंखों से दिखने वाली प्रभु शैतान के छवि, शैतान के फोटो, शैतान के कार्य प्रभु आज इनके जीवन से इनके प्रभु आंखों से निकलने के भागने पाए मेरे प्रभु। ऐसे कितने भाई बहन है जो प्रभु दिन में भी परेशान रहते हैं, रातों में भी परेशान रहते हैं प्रभु, उनके कानों में कई प्रकार के प्रभु आवाजें आती हैं पिता, कई प्रकार के धुन आते हैं प्रभु जी, उनकी आंखों में कई प्रकार के चीजें दिखते हैं मेरे प्रभु, कई प्रकार के ओ परमेश्वर प्रभु शैतान के ओ प्रभु चेहरे दिखते हैं मेरे प्रभु, उनके लिए हम प्रार्थना करते हैं।
प्रभु जी, जो भी आज इनका मन को शैतान खीदित कर दिया है, इनके मन को शैतान परीक्षा में डाल दिया है, भय में डाल दिया है प्रभु, आज वो संदेह वो भय इनके जीवन से निकलने पाए। और प्रभु हर एक लोग, हर एक भाई बहन प्रभु यीशु नासरी के नाम से मेरे परमेश्वर आज प्रभु स्वतंत्रता को महसूस करने पाए। प्रभु इनके जीवन में प्रभु बदलाव आ जाए, इनके जीवन में चंगाई आ जाए पिता। आज से जो भी इनके आंखों के द्वारा गलत गलत चीज दिखने वाली, इनके कानों के द्वारा गलत गलत शब्दें सुनाई देने वाली गंदी आत्मा यीशु के नाम से दूर हो जाए। जो भी प्रभु रातों में इनके मनों को घबराती है, इनके मनों को चिंतित करती है, उदास करते हैं, कई प्रकार के शैतान प्रभु जी ओ प्रभु गिराना चाहता है प्रभु, कई प्रकार की योजनाएं अपनाता है, रात भर सोचता रहता है इनके लिए मेरे पिता। प्रभु आज मेरे पिता वो शैतान कुछ न करने पाए इनका मेरे प्रभु, वो शैतान का कुछ बिगाड़ने न पाए मेरे प्रभु जी। आप इनकी सहायता करें, आत्मा से चराइए इन्हें मेरे परमेश्वर पिता, आपके भेड़े हैं मेरे प्रभु, इनके आसपास भी कोई भी प्रभु जी पिता ओ प्रभु इन्हें प्रभु नाश न करने पाए, इन्हें हानि न पहुंचाने पाए प्रभु, इनकी दया करो पिता। सदा आप पर प्रभु जी पिता, सदा इन पर प्रभु आपका हाथ रहने पाए, सदा इन पर तेरी आशीष रहने पाए प्रभु, सदा तेरे इन पर प्रभु जी पिता अनुग्रह होता रहे मेरे परमेश्वर। मैं ऐसी प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी। मेरे पिता मरी मशान की शक्तियां पाई जाते हैं पिता, तंत्र मंत्र की शक्तियां, भूत प्रेतों के मरी मशाने प्रभु शिकायतें आती हैं मेरे पिता, लोगों के जीवन में, बच्चों के जीवन में जो रातों के समय प्रभु नींद को चुराती है पिता, वो कई प्रकार के प्रभु जी सपनाओं में प्रभु बातें करता है मेरे प्रभु, सपनाओं में प्रभु बोलता है मेरे प्रभु, गलत गलत चीजों को दिखाता है मेरे पिता। आज से मेरे प्रभु इन गंदा शब्द, इनके गंदे वीडियोज इनके जीवन से यीशु नासरी के नाम से डिलीट होने पाए मेरे पिता। प्रभु ये निष्फिकर होकर प्रभु सोने पाए पिता, आप पर भरोसा रखकर सोने पाए प्रभु जी। और पिता जो भी प्रभु इन्हें ख्वाबों में डराती है पिता, सपनों में प्रभु वो कई प्रकार के कार्य कराती है प्रभु, इधर उधर चलने में हरकतें कराती है मेरे प्रभु, उन समस्याओं को पिता हम यीशु के नाम से डांटते हैं मेरे प्रभु। दया कीजिए मेरे पिता, आज ही इनके जीवन से निकलने पाए वो बदरू है, आज ही इनके जीवन से प्रभु जाने पाए मेरे पिता। मैं प्रार्थना करती हूँ मेरे प्रभु, हर श्राप के बंधन, हर एक शैतानी की शक्तियां, शैतानी कार्य इनके जीवन पे काम न करने पाए प्रभु, इनके प्रभु हर चीज में प्रभु आप पिता पूरी तरह से अनुग्रह कीजिए पिता, सहायता कीजिए, मदद कीजिए मेरे परमेश्वर। प्रभु आज आपको पुकार रहे हैं मेरे पिता, अपने जीवन में प्रभु आपको बुलाए हैं मेरे पिता, यीशु के नाम से सबों के हृदय, सबको घर में वास कीजिए मेरे पिता, सबके प्रभु जीवन में काम कीजिए मेरे पिता। इस समय मेरे प्रभु हर एक की चिंताओं को जानने वाले प्रभु, डिप्रेशन में पड़े हुए लोगों को आजादी देने वाले आप हैं मेरे प्रभु। आज हर एक का मन प्रभु आपके ऊपर है, विश्वास भरोसा आप पर है प्रभु जी, और मेरे पिता इनका विश्वास, इनका भरोसा पूरी हो जाए मेरे पिता। ऐसी मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, खुदावन छू ले पिता, हर एक के जीवन को छू ले मेरे प्रभु, हर एक के देह प्राणात्मा को छू ले मेरे पिता। और प्रभु हे पिता जो भी शैतान प्रभु जी के लिए मेरे पिता ओ बुरा बुरा ओ प्रभु जी ओ सोचा है मेरे प्रभु, बुरे बुरे मेरे पिता, आज से प्रभु बुरे काम नष्ट होने पाए ओ प्रभु, इनके लिए भलाई की बातें होने पाए मेरे प्रभु। ये परमेश्वर आपके वचन में बढ़ने वाले बनने पाए, वचन का आदर करने वाले बनने पाए, वचन की आज्ञा को मानने वाले बनने पाए, और शैतान की कोई भी बदरू इन्हें छूने न पाए पिता, शैतान की कोई भी शक्तियां आज इन्हें छूने न पाए। ओ क्या रात में प्रभु जी कई प्रकार की अटैकें आती है, समस्याएं, प्रॉब्लम, ओ कई प्रकार के दुश्मन की काम आते हैं प्रभु, दुश्मनी की योजनाएं आते हैं प्रभु, ओ प्रभु जादू टोनाएं आते हैं प्रभु। आज हम प्रार्थना करते हैं प्रभु इनके जीवन, के परिवार से, इनके घर से वो बंधन निष्क्रिय हो जाए पिता, वो शैतान टूटने लगे प्रभु, शैतान रोने लगे, आप चिल्ले चीखते और चिल्लाते हो भागने पाए इनके जीवन से मेरे पिता। ऐसी हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, दया कर सर्वशक्तिमान मेरे पिता परमेश्वर, आप सब कुछ करने वाले अंतर्यामी है मेरे प्रभु। आज इन सबों पर प्रभु जी तेरा हाथ रहने पाए, इन सबों के शिरों पर प्रभु तेल का हम मशा करते हैं, तेल को उड़ेल दिया आज हर एक के जीवन में मेरे प्रभु जी, दया करो मेरे पिता। धन्यवाद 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 खुदावन प्रभु, सबकी विनती सबकी पुकार को सुना। आज सचमुच में आज की प्रार्थना के द्वारा हर एक प्रभु समस्याएं इन्हें छूने न पाए प्रभु, कोई भी इनके प्राण को चुराने न पाए, कोई भी इनके प्राण को नष्ट न करने पाए। ओ प्रभु जी दया करो मेरे पिता, आपके बेटा और बेटी है प्रभु जी, और आप में दिन प्रतिदिन प्रभु जी उन्नति आशीष को प्राप्त करने पाए। आई का सारा समय आपके हाथों में सौंपते हुए दुआ यीशु के नाम से मांगते हूँ, दया से सुनिए और गाड़